हाथी और बंदर दोनों जंगल में केला तोड़ते हैं और इन केलों को दोनों एक दूसरे के ऊपर फेंकने लगते हैं। और अब इस खेल में इन दोनों को मजा आने लगता है और ये दोनों एक दूसरे के ऊपर और तेजी से केला फेंकने लगते हैं। अभी हाथी को गुस्सा आ जाता है और हाथी अपनी पूरी ताकत से केले को बंदर की तरफ फेंकता है और बंदर केले को पकड़ते ही हवा में उड़ने लगता है और बंदर उड़ते उड़ते जाके एक बर्फीले पहाड़ के ऊपर गिरता है और वह बर्फ का गोला बन जाता है। तभी वहाँ पे एक पेंगुइन होती है जो कि केले को देखते ही केले को खा लेती है। बंदर को ठंडी लगने लगती है क्योंकि वहाँ पे पूरा बर्फ ही बर्फ होता है और बंदर थोड़ी देर बाद उस पेंगुइन से दोस्ती कर लेता है और उस पेंगुइन के ऊपर बैठ के उस बर्फीले पहाड़ की सैर करने लगता है। और हाँ, आप किस शहर से हैं कमेंट में जरूर बताइएगा।